हेलो फ्रेंड्स। तो आज मैं आपको अपना डिश वॉशर दिखाऊंगी। अगर आप इसको ख़रीदने का सोच रहे हैं तो क्या कंसिडर करिए, क्या नहीं करें। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होता है। कोई कहता है ये इंडियन कुकिंग के लिए नहीं है, कोई कहता है कि हम इसे समझ नहीं पा रहे हैं। तो आज मैं आपके सारे डाउट इसमें क्लियर करूँगी। जो ये मेरे पास 8 साल से है और मैंने इसे इतना ज़्यादा नहीं कहूँगी कि यूज़ किया है। जहाँ काम वाली की प्रॉब्लम होती है तो मैं यूज़ करती हूँ, और इंस्टॉल तो यस मैंने करवा लिया है, बट स्टिल मैं कुछ टाइम ही इसे यूज़ करती हूँ। तो आपके डाउट से शुरू करेंगे। पहले तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें कितनी स्पेस है। ओके, तो ये मेरा फुल साइज़ है। इसमें ऐसे ट्रेज आती हैं ये और ये, इससे एक छोटा साइज़ आता है, बट मुझे लगता है कि इससे छोटा होके वो कितना ही उसमें स्पेस होगा, क्योंकि जो ये हाइट है ये इतने तो हमारे बर्तनों के लिए चाहिए। तो छोटा किस तरीके से उन्होंने बनाया है आई डोंट नो। तो इस साइज़ पे बात करेंगे। 14 प्लेट्स आई थिंक दे कॉल इट। इसका मैं आपको मेक मॉडल सब दे दूँगी। ओके, तो इसमें ये ट्रे होती हैं जिनमें आपको यहाँ पे हम प्लेट्स लगाते हैं, और मैं यहाँ पे अपने कप, ग्लास, कटोरी, चम्मच वो सब यहाँ लगती हैं। तो जो इसका तरीका है वो ये है, जो ये है इसमें 4 साइकिल चलती हैं 3-3 लीटर पानी की। तो जब वो पानी इसमें से नीचे से प्रेशर से आपके बर्तनों को लगता है तो वो बर्तन अंदर से धुलते हैं। तो कोई बाहर से ऐसे कोई मांजना, अंदर से मांजना, ऐसा कुछ नहीं होता है। प्रेशर से धुलता है, जो पानी गर्म होता है। ओके, तो एक यहाँ पे घूमती है और एक यहाँ नीचे इस जगह पे यहाँ घूमती है। तो जब हम बर्तन रखते हैं हमें ख्याल रखना पड़ता है कि ये चीज़ ऑब्स्ट्रक्ट ना हो, नहीं तो आपके बर्तन नहीं धुलेंगे। एक चीज़ ये है। तो मैं अब डिफरेंट बर्तनों को आपको दिखाती हूँ कि कैसे लगाया जाएगा। तो अभी मैंने इसको लोड किया है कुछ बर्तनों से। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। तो ये एक नॉर्मल प्लेट है, कांच की प्लेट, स्टील की प्लेट। अगर इस तरह से प्लेन है, नो इश्यूज़। आप इसमें जो जितनी भी वो है लाइंस आप उसमें लगा सकते हैं, दे विल बी क्लीन। आप एक सेपरेशन पे लगा सकते हैं। ओके, तो क्योंकि इसमें बीच में स्पेस में पानी जाएगा और वो धुल जाएंगी। जाली है, छोटी प्लेट है। ओके, प्रॉब्लम आती है मुझे एक तो इस तरीके की प्लेट से, जो खन वाली हमारी प्लेट होती हैं। तो मैं जब डिश वॉशर यूज़ कर रही होती हूँ तो मैं इन्हें अवॉइड करती हूँ, क्योंकि ये छोटी तो चलो लग जाती हैं, बट बड़ी वालों का थोड़ा सा इशू आता है, क्योंकि बीच में लगाएंगे तो उसमें प्रॉपर पानी की प्रेशर नहीं जाएगा। तो अगर आप ये यूज़ करना चाहते हैं तो इस तरह की प्लेट अवॉइड करिए। ओके, अदरवाइज़ आपका स्पेस आपको बहुत एक प्लेट के बीच में काफ़ी देना पड़ेगा, सो दैट प्रेशर जेट इसे साफ़ करे। सेकंड, अभी कुकर आपको धोना है तो आप इसे मांजेंगे सब, मतलब स्टक फूड को निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि स्टक फूड नहीं निकाल पाता। प्रेशर से ये साफ़ खूब कर देगा, बट वो फूड थोड़ा थोड़ा लगा रह जाएगा। तो इट्स बेटर कि आप कुकर, कढ़ाई, ऐसी तवे अपने आप हाथ से धो लें। ओके, और अगर इस तरीके का है, साफ़ सुथरा है, तो आप यस डाल दीजिए, क्योंकि सैनिटाइज अच्छा हो जाता है गर्म पानी से। फिर ऐसे ही भगोना, अगर आप भगोना धो रहे तो आप एक बार ऐसे जूना मार के रख दीजिए, अच्छा साफ़ हो जाएगा। क्योंकि दूध का जो नीचे लगा होता है वो निकालना इसके लिए पॉसिबल नहीं है, तो वो भी रह जाता है। तो व्हाट आई डू, मैं इतने बड़े बड़े बर्तन हाथ से धोती हूँ और सारे जो होंगे वो लगा देती हूँ। स्पेशली जब पार्टीज़ होती हैं, आपके बहुत सारी प्लेट्स हैं, ग्लासेस हैं, चम्मच हैं, कटोरियाँ हैं, उनके लिए बेस्ट है। ओके, तो एक ही तरीके के बर्तन होते हैं। फिर इस तरीके के कप हैं। ओके, यू कैन इन्वर्टेड इस लाइन में मैं रखती हूँ। पीछे ये छोटी प्लेट्स के लिए यहाँ पे जगह है, नहीं तो आप इसमें ग्लासेस भी इस तरह से, मैं ज़्यादा ग्लासेस होते हैं तो एक इधर एक इधर ऐसे करके भी लगा सकते हैं। ओके, फिर ये मैं कटोरीज़ के लिए ऐसे पूरा छोटी कटोरियाँ ऐसे ऐसे करके यहाँ पे लगा देती हूँ। वही यहाँ पे भी नीचे कटोरियाँ लगा देते हैं। इसके ऊपर यहाँ चम्मचें जाती हैं, तो चम्मच आप देखिए इस तरह से
ज़्यादा लंबी चम्मच होगी तो नीचे इस चीज़ को जेट को वो करेगी, जैसे हमारे चमचे होते हैं तो उन्हें आप इन्वर्ट करके यहाँ लिटा दीजिए। छन्नियाँ हैं चाय की, उन्हें भी यहाँ लिटा दीजिए। ओके, फिर चम्मचें अगर बहुत ज़्यादा होती हैं पार्टी वगैरह में तो उसके लिए ये रैक दिया है। तो अगर आप ये रैक यूज़ कर रहे हैं, आप घर में अपने सिंक के बगल में रख दीजिए, जो भी खाना खाएगा वो खुद ही लगा देगा और आप इसको यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। और अदरवाइज़ मैं इसको अवॉइड करती हूँ क्योंकि ये स्पेस खाता है। इतनी चम्मचें मैं यहाँ पे ही इस जगह पे अरेंज कर देती हूँ इसी स्पेस में। तो चम्मचें यहाँ, कटोरियाँ यहाँ, ग्लासेस या और लॉन्ग ग्लासेस, योर कप्स, अगेन बड़े बड़े कटोरे, सिरेमिक जाता है, प्लास्टिक जाता है, आपका चीनी मिट्टी जाता है, स्टील जाता है। बट आप इसमें कोई कैसरोल मत रखिए, पानी के थर्मस मत रखिए, चाय के थर्मस मत रखिए, क्योंकि मैंने देखा है, मैंने जब रखा है तो उनका जो हीट रिटेनिंग वाली प्रॉपर्टी है वो ख़त्म हो जाती है। तो अवॉइड दैट। कोई बहुत वीक प्लास्टिक है उसे मत रखिए, जल जाएगा, गर्म पानी इतना होता है। ओके, तो बर्तनों का ऐसा है। बाकी कटोरे आपको रखने हैं तो आप इसमें कटोरे उल्टा करके, टिफ़िन बच्चों के उल्टा करके रख सकते हैं। तो इसका यही है कि ये 3 लीटर पानी को घुमाता है। पहले इसका सर्फ का पहले आई थिंक पहले रिंस करता है, फिर इसका जो डिटर्जेंट होता है उसके साथ घुमाता है, फिर एक बार वॉश करता है रिंसेड, फिर अगेन वॉश करता है। तो 4 साइकिल से 3 लीटर की होती हैं। 12 लीटर्स ऑफ वाटर इज़ यूज्ड। नाउ इसके जो फंक्शंस हैं वो यहाँ हैं। इसमें से मैंने जो भी फंक्शन यूज़ किया है I'll show you। तो इसमें से मैंने सिर्फ हमेशा यही यूज़ किया है। जब भी मैंने कोई दूसरा यूज़ किया है, क्विक ऑटो प्री रिंस इंटेंस कढ़ाई, एक तो ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। तो क्विक एक्सप्रेस स्पार्कल में ये है कि आपका गर्म पानी होता है और बर्तन साफ धुल जाते हैं। इनमें मुझे कभी अच्छे रिज़ल्ट नहीं मिले। तो अगर मैं ऑन करूं तो ये एक्सप्रेस स्पार्कल इज़ अराउंड एन आवर, तो इसमें 1 घंटा लगता है। तो यही मुझे एक फंक्शन है जो मैं यूज़ करती हूँ। इसमें आपको ये ऑन करना है। ये मैंने कभी हाफ लोड, एक्स्ट्रा ड्राई, वेरी नथिंग इज़ रिक्वायर्ड फॉर माय काइंड ऑफ बर्तन। एक्सप्रेस स्पार्कल ऑन किया, एक्सप्रेस स्पार्कल एंड स्टार्ट। इन केस आपने गलती से कोई फंक्शन स्टार्ट कर दिया तो 3 सेकेंड इसे दबा के रखेंगे तो वो वापस से रीसेट हो जाता है। अब मैं इसका आपको दिखाती हूँ कि आप यहाँ पे डिटर्जेंट कहाँ लोड करते हैं। तो ये इसका जब लोडिंग सेक्शन पे, इसके डोर पे यहाँ पे इसका डिटर्जेंट लोड करने वाला होता है। इसकी बने बनाए वो आते हैं टैबलेट्स। इस जगह पे आप टैबलेट डाल दो जिसमें हर चीज़ है इसमें जो रिक्वायर्ड है, और वो एक टैबलेट से आपका एक वॉश हो जाएगा। अदरवाइज़ अलग अलग इसके लिए यहाँ पे डालने के लिए डिटर्जेंट होता है, आप डालेंगे। यहाँ पे इसका रिंसेड होता है, उसे डालिए। और इधर आपका यहाँ पे एक सॉल्ट होता है पानी को सही रखने के लिए आई थिंक, तो वो डालिए। तो 3 चीज़ डालेंगी, सॉल्ट, रिंसेड एंड इसका डिटर्जेंट। अदरवाइज़ एक टैबलेट होती है जिसकी कॉस्ट आपको पर वॉश पे अराउंड 30 रुपीज़ पड़ेगी। तो अगर ये आप ख़रीदते हैं तो आपको कॉस्ट वाइज भी सोचना पड़ेगा, क्योंकि आपका बिजली का बिल बढ़ेगा। इसमें गीज़र है गर्म पानी के लिए और इसमें एक टैबलेट जाता है, और आप जितने बार धोते हैं उतनी बार आपको वो टैबलेट चाहिए। तो दैट्स योर चॉइस। व्हाट आई डू नाउ, पहले मैंने सोचा कुछ ऐसा निकालते हैं इसका सोल्यूशन। तो मैंने सोडा और यहाँ पे विनेगर यूज़ किया, सोडा और थोड़ा सा डिटर्जेंट वो डाल के यूज़ किया, बट इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं आया। तो अब मैं लिक्विड वॉश डाल देती हूँ 2 चम्मच एंड इट्स डन। ओके, रिंस इट इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ एज इट इज़ केमिकल, और आपके बर्तनों पे एक लेयर बना के छोड़ देता है। तो आई डोंट गो बाय दैट, मैं उसे यूज़ नहीं करती। ओके, अगर अभी भी आपको कोई डाउट है, कुछ पूछना है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। इट इज़ हेल्पफुल। आई फील कि आपके पास जब ज़्यादा लोग आ रहे हैं या फिर आपको अपनी फैमिली को ट्रेन करना पड़ेगा। ये नहीं होगा कि आपने ये लगाया तो आपका कोई काम कम हो रहा है, नहीं, आपका काम बढ़ेगा। आपको इस बर्तन ला के लगाने हैं, आप धुलने के बाद लेके जाने हैं, वापस रैक में लगाने हैं। तो और फिर बाकी किचन की सफाई वगैरह सब आप पे आ जाएगी इफ़ यू रिमूव योर काम वाली बाई। तो अगर आप ये चाहते हो ख़रीदना, यू हैव टू सेटअप अ
system where everybody comes and rinse their utensils and put themselves here, not you. तो उस तरीके से हो जाए कि सब लोग आ रहे हैं, अपने बर्तन लगा रहे हैं और आपने मशीन लगा दी एक बार रात को और सुबह आपने बर्तन निकाल लिए, देन इट इज़ वंडरफुल. आपका काम कम हो जाएगा, आपको इजी हो जाएगा. बट देन यू हैव टू ट्रेन एवरीबॉडी. अगर आप सोच रहे हो कि मैं बस ये ख़रीद लेती हूँ, काम वाली बाइयों से पक गई हूँ, तो इट्स स्टिल नॉट दैट हेल्पफुल. पैसा आपका बाई से ज़्यादा जाएगा बिजली बिल के साथ. अगर आप वो 30 रुपीज़ की टैबलेट, आई डोंट नो नाउ व्हाट इज़ द कॉस्ट, अगर आप टैबलेट लेते हैं तो वो जाएगा. तो और प्लस आपके एफर्ट्स. सो दैट्स योर कॉल इफ़ यू वांट टू बाय दिस. अब जो इसमें छोटा वर्जन आता है, आई रियली डाउट कि वो कैसे लगाते हैं, बिकॉज यू सी दिस मच हाइट इज़ रिक्वायर्ड. अगर आप उसमें बड़ा कुकर भी रखते हो तो ये हाइट है. अब ये प्लेट की भी ये हाइट है, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको यहाँ से ही रिड्यूस कर सकते हो. आई डोंट नो हाउ मच दैट स्मॉल इट इज़ एंड हाउ इट इज़ डन. बट कहते हैं कि छोटी फैमिलीज़ के लिए या फिर पेंट्रीज ऑफिस के लिए वो छोटा वाला काम आ जाता है. यस, एक इस तरीके का होगा और कप लगा दिए तो धुल गया, ओके, आई कैन अंडरस्टैंड. बट प्लेट्स एंड विद एवरी डे यूटेंसिल्स, आई रियली डाउट इट. तो आई होप आई क्लियर्ड मोस्ट ऑफ योर डाउट्स. सो अब जो सिंप्लीफाई आई वुड से, डोंट यूज़ बड़ा बर्तन. आप इन्हें अपने आप साफ़ कर लीजिए. इस तरीके की प्लेट्स अवॉइड करिए. प्लेन प्लेट रखिए अपने पास जो ऐसे आराम से साफ़ हो. चम्मच यहाँ पे लगाइए, चमचा, पलटा, वट एवर इट इज़ यहाँ पे लगाइए. छन्नी, कटोरी, ग्लास, कप, आप सब यहाँ लगाइए. आप बच्चों के कांच के बर्तन भी धो सकते हैं. जस्ट ज़्यादा गर्म पे अगर कुछ टूटने का डाउट है, बट ऐसा मेरा कभी हुआ नहीं है कि बर्तन टूटा है. इवन बोरोसिल ग्लासेस आई हैव यूज्ड, सो दैट यू कैन डू. यहाँ पे आई यूज़ डिश वॉश लिक्विड 2 स्पून्स. आप डाल देखिए, हर उसका डिश वॉश का अलग वो होता है फ्रोथ बनने का. कहीं ऐसा नहीं हो कि आपने ज़्यादा डाल दिया और फ्रोथ बाहर आ जाता है. इट हैज़ हैपन विद मी. सो टेक केयर ऑफ दैट. एंड देन इसको आपको बंद करना है ऑन. ये कोई मतलब नहीं है इनका. एक्सप्रेस स्पार्कल एंड स्टार्ट. सो दिस इज़ ऑल योर डिश वॉशर. ओके, मैं एक पॉइंट भूल गई थी कि एक तो इसमें आपको क्या है, एक इनलेट चाहिए, पावर प्लग का कनेक्शन चाहिए, प्लस एक ड्रेन पाइप का जगह चाहिए. ओके, अनदर थिंग इज़ इट इज़ टू ह्यूज. तो इस रीज़न से मैंने इसे अपने किचन के बाहर पीछे बैकयार्ड में लगा रखा है. अगर आपके पास किचन में स्पेस है, वेल एंड गुड. अदरवाइज़ वॉट एवर यू आर बाइंग, उसके डायमेंशन ऑनलाइन अवेलेबल होते हैं. आप देख के उसे चेक करिए कि वेयर कैन इट फिट. ओके, तो ये काफ़ी आई थिंक 24 इंचज़ का ऐसा कुछ है इसका. 24, 25, 28 और समथिंग इस तरीके का है. तो ये ईज़िली फिट नहीं होता. मैंने 2-3 बार तो इसे किचन से बाहर ही लगाया है. अंदर लगाते हैं, अगर स्लैब पे लगा रहे हैं तो आपकी खिड़की से हवा आना बंद हो जाएगा, तो सफोकेटिंग सा मुझे लगता है. तो मैं वो चीज़ नहीं कर सकती, बिकॉज आई नीड स्पेस इन किचन. तो ये भी आपको सोचना पड़ेगा आपकी स्पेस है या नहीं. आप अगर इसे, जैसे आजकल तो घरों में फ़िट हो जाते हैं पहले से, अगर आपके पास वो नीचे अंडर स्लैब स्पेस है तो इसकी हाइट देख के ही आप उसे स्लैब को बनवाइए अगर नया ले रहे हैं या नया घर बन रहा है. तो दीज पॉइंट यू हैव टू कंसिडर. थैंक यू. थैंक्स फॉर वॉचिंग. बाय. सब्सक्राइब टू माई चैनल प्लीज़. थैंक यू.